अच्छी। तो दोस्तों कुछ ऐसी ही कंडीशन है लोगों के घरों में कि बहुत लोगों को कफ हो रहा है, बहुत लोगों को कोल्ड हो रहा है, तो बहुत लोगों को ब्रीदिंग इश्यूज हो रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है इसके तो वैसे बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन दो जो इसके मेन रीजंस हैं वो एक तो जो सडन वेदर चेंज हुआ है उसकी वजह से हो रहा है, और दूसरा जो दिवाली में लोगों ने क्रैकर्स जलाए थे उसकी वजह से जो पॉल्यूशन क्रिएट हुआ है उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पर मैं आपको कोई प्रॉब्लम्स के बारे में नहीं बताऊंगा, ना ही इसके मैं रीजंस के बारे में आपको बताऊंगा। मैं आपको यहाँ पर डायरेक्ट इसके सल्यूशन के बारे में बताऊंगा कि ऐसा आप क्या कर सकते हैं कि इन प्रॉब्लम्स से जल्दी बाहर आ जाएं और जल्दी से जल्दी खुद को ठीक कर लें। दोस्तों मेरा नाम राज राय सिंघानी है, मैं एक मेडिकल न्यूट्रिशन कंसल्टेंट और लेवल 4 फिटनेस ट्रेनर हूँ। तो ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है कफ की, कोल्ड की, जो कि बहुत लोग परेशान हो गए हैं, इवन मेडिसिन से भी ये उतर नहीं पा रहा है, बहुत ज्यादा टाइम तक चल रहा है, इवन बच्चों को भी अफेक्ट कर रहा है। तो ऐसा वो क्या कर सकते हैं जिससे वो घर बैठे ठीक हो जाए। तो इसके लिए वैसे तो बहुत सारी नेचुरल रेमेडीज हैं और बहुत सारे घर के उपाय हैं जो शायद आप लोगों ने किए भी होंगे। जैसे कि कफ के लिए बहुत लोग मुलेठी का यूज करते हैं, मतलब कि मीठी काठी का यूज करते हैं। और बहुत लोग कफ के लिए पाइनएप्पल जूस का यूज करते हैं जो कि कफ सिरप से 5 गुना ज्यादा इफेक्टिव रहती है। लेकिन यहाँ पर जो मैं रेमेडी आपको बताने जा रहा हूँ वो कोई ऐसी वैसी रेमेडी नहीं है, वो एविडेंस बेस्ड रेमेडी है। मतलब कि बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है अगर आप उसको अपनी प्रॉब्लम्स के लिए यूज कर रहे हो, चाहे आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, क्योंकि वो एक ओवरऑल रेमेडी है। चाहे आपको कफ हो, चाहे आपको कोल्ड हो रहा हो, चाहे आपको हेडेक हो, चाहे आपको ब्रीदिंग इश्यूज हो रहे हो या आपको वीकनेस लग रही हो, अगर आप वो रेमेडी यूज करते हैं तो आपको डेफिनेटली उससे रिलीफ मिलेगा और डेफिनेटली अब आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे इवन विदाउट मेडिसिन। तो मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा और डायरेक्ट मैं आपको ले चलता हूं कि कैसे आप इस रेमेडी को घर पे बना सकते हैं। इसके लिए क्या क्या यूज होगा वो मैं सारी चीजें आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इस रेमेडी के लिए यहाँ पर आपको 4 इंग्रेडिएंट्स का यूज करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं चारों इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर आपके सामने हैं। इनमें से सबसे जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पर तुलसी लीव्स। तुलसी लीव्स आपको यहाँ पर 4 से 5 तुलसी लीव्स का यूज करना है। ये फ्रेश होनी चाहिए, प्लांट में से एट अ टाइम आपको तोड़ के लेना है। सेकंड जो यहाँ पर इंग्रेडिएंट है वो है जिंजर, मतलब कि अदरक। अदरक यहाँ पर आपको छोटा सा टुकड़ा लेना है, एटलीस्ट 4 to 5 ग्राम्स का। थर्ड जो यहाँ पर इंग्रेडिएंट है वो है लौंग। लौंग भी आपको यहाँ पर 5 से 6 लेना है लगभग। और जो लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पर ब्लैक पेपर, काली मिर्ची। तो काली मिर्ची भी यहाँ पर आपको कुछ दाने काली मिर्ची के लेने हैं। तो दोस्तों इनको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्रश करना है। क्रश मतलब कि ये जो लौंग काली मिर्च है इनको आपको पीस लेना है। जब आप इनको पीस लेंगे तो ये कुछ इस तरह हो जाएंगे। तो जैसा आप देख सकते हैं लौंग को मैंने पीस लिया है, काली मिर्च को भी मैंने पीस लिया है, तुलसी की पत्तियों को मैंने हाथ से ही तोड़ दिया है, और जो अदरक है उसको मैंने छील के छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया है। अब आपको क्या करना है, 1 गिलास यहाँ पर आपको पानी लेना है। पानी ये 1 गिलास लगभग होना चाहिए। लगभग इसका जो क्वांटिटी होगा वो 200 ml का ग्लास है, ये इतना पानी होना चाहिए। आपको एक क्या करना है, एक पैन लेना है सिंपली। पैन में आपको यहाँ पर पानी डाल देना है 1 गिलास पूरा। पानी डालने के बाद में आपको गैस चालू करना है और पानी को उबलने देना है। जब तक आपका पानी बॉयल होगा तब तक आपका जो गैस रहेगा वो थोड़ा सा हाई फ्लेम में रहेगा। आपको हाई फ्लेम में पानी को बॉयल करना है, और पानी को आपको तब तक बॉयल करना है जब तक कि उसमें बबल्स नहीं आ जाते। जैसा कि आप देख सकते हैं पानी में अब बबल आना स्टार्ट हो गए हैं, मतलब कि पानी अब उबलना स्टार्ट हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, इसको आप थोड़ा सा लो फ्लेम कर देंगे। अब इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, तुलसी लीव्स डालनी है। तुलसी लीव्स
जो 4 से 5 जो तुलसी लीव क्रश की थी हमने, वो हम इसमें सबसे पहले डाल देंगे। ये डालने के बाद में आपको इसमें जिंजर डालना है। जिंजर डालने के बाद में आपको इसमें लौंग और काली मिर्च का जो हमने पाउडर क्रश किया था वो आपको डाल देना है। अब हम इसको कंटिन्यूसली बॉईल करने के लिए रख देंगे। आपको क्या करना है, लगभग 2 मिनट के लिए आपको इसको थोड़ा बॉईल होने देना है लो फ्लेम पे, और फिर लो फ्लेम पर ही हम इसको कवर करके रख देंगे लगभग 2 से 3 मिनट के लिए। तो अब आप देख सकते हैं कि 2 मिनट के बाद पानी बॉयल होना स्टार्ट हो गया है अच्छे से, और जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें मिक्स किए थे वो बहुत अच्छे से मिक्स हो रहे हैं, उनका जो एक्सट्रैक्ट है वो पानी में मिल रहा है। अब आपको क्या करना है, इसको आपको कवर कर देना है। इसको हमने कवर कर दिया, और जो आपका गैस था उसको बिल्कुल लो फ्लेम में कर देंगे। ओके, बिल्कुल लो फ्लेम में हमने गैस कर दिया। अब इसको हम लगभग 2 से 3 मिनट तक कवर करके रखेंगे, सो दैट जितने भी हमने इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो पानी में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब 2 से 3 मिनट बाद जब आप इसको ओपन करेंगे तो आप देखेंगे कि जो पानी हमने मिक्स किया था वो लगभग हाफ हो जाएगा, और ये जो रेमेडी है ये हमारी रेडी हो चुकी है। इसको आप सिंपली अब छान लेंगे बस। तो ये हमने छान ली है, गैस को हम बंद कर देते हैं। और ये आप देखेंगे कि हमने फुल ग्लास जो लिया था 200 ml समथिंग का, और वो 100 ml में कन्वर्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसको सिप बाय सिप करके ये रेमेडी पीनी है। अब जो बच्चे हैं, बच्चों को आप बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में देंगे। आप ये एज अ सिरप जैसे बच्चों को देते हैं उस क्वांटिटी में आप दे सकते हैं। सेम वे अगर हम बड़ों की बात करें तो बड़ों को आप जो ओल्ड एज में होते हैं उनको 2 बार से ज़्यादा नहीं देना है। अगर यंगस्टर्स को कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम है तो आप उनको 3 टाइम्स इन अ डे दे सकते हैं। जैसे मॉर्निंग में दे दिया आपने, आफ्टरनून में दे दिया और इवनिंग में दे दिया, दैट्स इट। तो आप देखेंगे कि अगर 3 टाइम्स आप लेंगे तो एक ही दिन में आपको इससे बहुत अच्छा रिलीफ हो जाएगा, और बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है।